हेलो व्यूअर्स, आपके सामने फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये ग्लैमर का हमारे पास इंजन खुला हुआ है। इसका साउंड हो रहा है, क्रैक का साउंड हो रहा है, ठन ठन ठंडा साउंड हो रहा है। क्रैक का साउंड पहचाने कैसे, आज दोस्तों बताएंगे क्रैक का साउंड पहचाने कैसे। हमने सारा यहाँ पर वॉश कर दिया है। ये क्रैक काम हुएगा, लेद में काम हुएगा क्रैक। अब साउंड आपको सुनाते हैं क्रैक का साउंड कैसा होता है। देखिए दोस्तों, हमारी वीडियो में बने रहिए। देखिए दोस्तों, हम वीडियो बनाए इसी वजह से ताकि क्रैक का साउंड पहचाने कैसे, खास करके क्रैक का साउंड पहचाने कैसे, इसी वजह के लिए हमने वीडियो बनाया है। चलिए मार कर दिखाइए क्रैक। देखिए साउंड हो रहा है, सुन सकते हैं ना। और एक बार जूम करके आपको सुनाते हैं। मारिए, बहुत जोर साउंड हो रहा है। आपको प्ले भी कितना है क्रैक दिखा देते हैं। देखिए बहुत प्ले है। देखिए दोस्तों, प्ले बहुत है, देख सकते हैं ना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए कितना प्ले है। देखिए बहुत प्ले है। इसके अंदर साउंड सुना देता हूँ आपको, साउंड सुनिए। ऐसे साउंड चेक करा जाता है क्रैक का। बहुत साउंड कर रहा है, प्ले भी बहुत है। हमने आज खास करके वीडियो बनाया था क्रैक का साउंड पहचाने कैसे। और एक आपको दिखा देता हूँ, हमने यहाँ पर साफ़ कर दिया है सारा चेम्बर को। देखिए हमने यहाँ पर चेम्बर को अच्छे से साफ़ कर दिया है। यहाँ भी साफ़ कर दिया है। चेम्बर में बहुत कचरा लगा हुआ था और सारा इंजन का सामान यहाँ पर, पिनियन, जीपीटी पिनियन, टाइमिंग स्पॉकेट, गियर लीवर, आपका गियर शाफ्ट, सब यहाँ पर धरा हुआ है। लेकिन हम यहाँ क्रैक लेद में लेकर जाकर काम कराना है। क्रैक को काम कराएंगे और बोर को बोरिंग करा देना है, ठीक है, ताकि शॉर्ट में काम निकल जाए। ये बोर को हम बोरिंग कराएंगे, पिस्टन नया लगाएंगे और यहाँ पर हेड काम होएगा, हम उस तरफ इसी वजह से रखे हैं। हेड और बोर ये साफ़ नहीं किया गया है, ये लेद में काम हो के आने के बाद साफ़ होएगा, इसी वजह से हमने साइड करके रख दिया है, ठीक है दोस्तों। वीडियो में इतना ही। वीडियो जब अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर रखिएगा ताकि आगे को और भी टेक्निकल वीडियो हमारी आप देखते रहेंगे। हमारी एक चैनल है इंडियन मोटरसाइकिल मैकेनिक इंडियन, एक चैनल है, और एक चैनल है मोटरसाइकिल मैकेनिक भद्रक के नाम से एक चैनल है। दोस्तों वीडियो में इतना ही।